नमस्कार साथियों, पश्चिम बंगाल में अब एक नया शब्द तेजी से ट्रेंड कर रहा है, बुलडोजर एक्शन। हसनबाद में अवैध कब्जे पर बड़ी कार्रवाई हुई। कोर्ट के आदेश के बाद बुलडोजर पहुंचे और देखते ही देखते कई दुकानें गिरा दी गई। लेकिन सवाल सिर्फ इतना नहीं है कि निर्माण अवैध था या नहीं। असल सवाल ये है कि क्या बंगाल में अब यूपी वाला बुलडोजर मॉडल शुरू हो चुका है? क्या यह कानून की जीत है या फिर राजनीति का नया हथियार? आज इस वीडियो में हम समझेंगे पूरी कहानी और जानेंगे इसका समाज पर क्या असर पड़ सकता है। पूरा मामला उत्तर 24 परगना जिले के हसनबाद इलाके से जुड़ा है। यहाँ तालपुकुर इलाके में एक जमीन को लेकर बड़ा विवाद चल रहा था। गियासुद्दीन नाम के एक व्यक्ति के परिवार का दावा है कि यह जमीन 1975 से उनकी थी, लेकिन आरोप है कि स्थानीय कारोबारी सद्दाम हुसैन ने इस जमीन पर कब्जे करवा कर दुकानें बनवा ली। मामला कोर्ट तक पहुंचा और 2022 में कलकत्ता हाई कोर्ट ने इन ढांचों को गिराने का आदेश भी दे दिया, लेकिन लंबे समय तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब प्रशासन बदला और अचानक बुलडोजर मौके पर पहुंच गए। भारी पुलिस बल और केंद्रीय सुरक्षा बल की मौजूदगी में कार्रवाई शुरू हुई और पूरा इलाका चर्चा का केंद्र बन गया है। अब इस मामले में राजनीति भी तेजी से जुड़ती दिखाई दे रही है। शुभेंदु अधिकारी की तरफ से साफ संदेश दिया गया है कि अवैध निर्माण को बख्शा नहीं जाएगा, यानी अब प्रशासन सख्त मोड में नजर आ रहा है। इससे पहले कोलकाता के तिलजला इलाके में एक अवैध निर्माण में आग लग गई थी, जिसमें 2 लोगों की मौत हो गई थी। उस घटना के बाद से अवैध निर्माणों पर सवाल और तेज हो गए हैं। अब कई लोग कह रहे हैं कि पहले राजनीति संरक्षण के कारण कार्रवाई नहीं हो रही थी, जबकि समर्थकों का कहना है कि अब कानून अपना काम कर रहा है। यही वजह है कि बंगाल की राजनीति में अब बुलडोजर एक्शन एक बड़ा मुद्दा बन चुका है। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ऐसे बुलडोजर एक्शन का समाज पर क्या असर पड़ेगा। एक तरफ लोगों को लगता है कि अवैध कब्जों पर सख्त कार्रवाई जरूरी है, क्योंकि इससे जमीन माफियाओं में डर पैदा होगा। आम लोगों को सिस्टम पर भरोसा भी बढ़ सकता है। लेकिन दूसरी तरफ कई सवाल भी उठते हैं। अगर अचानक दुकानें गिरा दी जाएं, तो वहां काम करने वाले गरीब लोगों को रोजी रोटी पर क्या असर पड़ेगा? क्या हर कार्रवाई पूरी तरह से निष्पक्ष होगी? क्या हर मामले में सही कानून प्रक्रिया अपनाई जाएगी? यानी समाज में सुरक्षा और डर दोनों भावनाएं एक साथ दिखाई दे रही हैं। अब जरा दोनों पक्षों की बात भी समझ लेते हैं। गयासुद्दीन परिवार का कहना है कि वे कई सालों से अपनी जमीन वापस पाने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें धमकियां भी दी गई और राजनीति के ताकत के कारण कार्रवाई रुकती रही। जब बुलडोजर चला तो परिवार ने राहत और खुशी जताई। वहीं दूसरी तरफ सद्दाम हुसैन के पक्ष का कहना है उन्हें पर्याप्त समय नहीं दिया गया। उनका दावा है कि मामला अभी कानूनी प्रक्रिया में था और वे सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचे थे। यानी दोनों पक्ष अपने अपने दावे कर रहे हैं, लेकिन असली फैसला आखिर कानून ही करेगा। अब सवाल सिर्फ बंगाल का नहीं रह गया है। पिछले कुछ सालों में यूपी, एमपी और दिल्ली जैसे राज्यों में भी बुलडोजर एक्शन लगातार देखने को मिला है। सरकारें इसमें कानून व्यवस्था मजबूत करने का तरीका बताती है, लेकिन आलोचक कहते हैं कि बुलडोजर अब राजनीति का प्रतीक बन चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कई मामलों में कहा है कि कार्रवाई कानून के दायरे में होनी चाहिए। बिना नोटिस या गलत प्रक्रिया पर सवाल उठते रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी बुलडोजर पॉलिटिक्स अब एक बड़ा ट्रेंड बन चुका है और शायद आने वाले चुनावों में भी यह मुद्दा और बड़ा दिखाई दे सकता है। तो आखिर सवाल यही है, क्या बुलडोजर एक्शन सच में सिस्टम सुधार सकता है? अवैध कब्जों पर कार्रवाई जरूरी है, लेकिन हर कार्रवाई कानून और न्याय के दायरे में होनी चाहिए। अगर कार्रवाई निष्पक्ष होगी तो लोगों का भरोसा बढ़ेगा, लेकिन अगर राजनीति हावी हुई तो विवाद और बढ़ सकते हैं। फिलहाल बंगाल में शुरू हुआ यह बुलडोजर एक्शन पूरे देश में चर्चा का विषय बन चुका है। अब आपकी राय क्या है? क्या ऐसे एक्शन जरूरी है या फिर इसके लिए और बेहतर कानूनी प्रक्रियाएं होनी चाहिए? कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।